अजमेर से इस वक्त सबसे अहम बड़ी खबर आपको बता दें कि अजमेर में आज जोरदार बारिश के जो दौर है वो 3 दिन तक से बिल्कुल अलर्ट दिया गया है। इसी के खास तौर मौके पर आपको बता दें कि बारिश के साथ साथ ओला भी गिरता हुआ नजर आ रहा है। आप देख सकते हो ये लाइव तस्वीरें अजमेर शरीफ दरगाह की। ऐसी वीडियो देखने के लिए अजमेर इरफान यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर जाकर के देखें, लाइक और फॉलो करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और भी दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप अपनी राय अवश्य दें।